Good morning students, welcome back in the online classes. Today we will start with the lesson number 3, that is elements, compound and mixtures. So first of all we will start with the elements. It is the basic constituent of all matter. Students, as you know that everything is made up from the matter, and the basic element or basic particle of that matter is an element. It is the simplest form of matter which cannot be split into simpler substances by any physical and chemical method. Okay, it means to say that element is such a small particle which cannot be further breaks down into the simpler substances. For example, if we are having the piece of paper, this piece of paper, if I will tear this piece of paper into fine particles or fine pieces of paper, then that smallest particle cannot be further divided into many more pieces of the paper. Okay, इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं इस पेपर को इतने छोटे छोटे टुकड़ों में टियर कर दूँ और उस टुकड़े को फर्दर ना टियर कर सकूँ, तो वो छोटा सा छोटा टुकड़ा जो होगा वो क्या होगा, एलिमेंट होगा. अंडरस्टैंड? देन इट इज़ कंपोज ऑफ एटम्स ऑफ सेम काइंड. ओके, एवरी एलिमेंट कंटेन वेरी फाइन पार्टिकल, एंड दैट वेरी फाइन पार्टिकल आर नोन एज द एटम्स ऑफ द पार्टिकल. ओके, फॉर एग्जाम्पल इफ वी आर हैविंग द एलिमेंट ए, ओके, एट इट कंस्टिट्यूट्स द स्मॉल स्मॉल पार्टिकल इन इट. ओके, सो दैट मीन्स दी स्मॉल पार्टिकल्स आर नथिंग बट दे आर द एटम्स ऑफ एन एलिमेंट ए. इट मीन टू से दैट एलिमेंट इज कंपोज ऑफ वेरी फाइन और वेरी स्मॉल पार्टिकल, दैट इज कॉल्ड एटम्स. नाउ देर आर द इट इज कंपोज ऑफ द एटम ऑफ सेम काइंड, देन इट इज देर आर द 118 एलिमेंट्स नोन टू अस, आउट ऑफ विच 90 आर द नेचुरली अकर्ड एंड 28 हैज बीन प्रिपेयर्ड आर्टिफिशली बाय साइंटिस्ट इन द लेबोरेटरीज. ओके स्टूडेंट्स, टिल नाउ द 118 एलिमेंट्स नोन टू अस, एंड उसमें से जो 118 में से 90 जो हैं वो नेचर में अकर करते हैं और 28 जो हैं वो आर्टिफिशली प्रिपेयर्ड हैं. ओके, ऑन द बेसिस ऑफ द फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज द एलिमेंट्स कैन बी क्लासीफाइड इंटू मेटल, नॉन मेटल एंड मेटलॉइड्स. इसका मतलब ये है कि अगर 118 एलिमेंट्स की अगर हम फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करते हैं, तो उन प्रॉपर्टीज़ के बेस के ऊपर हम एलिमेंट्स को 3 कैटेगरीज में डिवाइड कर देते हैं. वन इज मेटल, सेकेंड नॉन मेटल एंड थर्ड इज मेटलॉइड. ओके, द एग्जाम्पल ऑफ द मेटल्स आर गोल्ड, सिल्वर, आयरन, नॉन मेटल्स हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, मेटलॉइड्स बोरोन, सिलिकॉन. ओके, वन थिंग ऑल्सो यू हैव टू नोट डाउन हेयर, आउट ऑफ द 118 एलिमेंट्स मेजॉरिटी ऑफ द एलिमेंट्स आर मेटल्स, मीन्स मैक्सिमम नंबर ऑफ द एलिमेंट्स आर मेटल्स. देन सिंबल ऑफ एलिमेंट, स्टूडेंट्स यू नो दैट 118 एलिमेंट्स आर देयर नोन टू अस टिल टुडे. So whenever we are writing the name of these elements, it is very inconvenient method. So to represent the element, we will use the short form. Okay, we will use the short form to represent any element. Okay, so symbol is nothing but it is a shorthand notation to represent an element. For example, hydrogen, the symbol of the hydrogen is H, oxygen is O. Okay, मैग्नीशियम इज Mg, कैल्शियम इज Ca. वेयर एवर यू विल सी द सिंबल H, दैट क्लियरली इंडिकेट दैट इज द एलिमेंट ऑफ हाइड्रोजन. O इंडिकेट्स ऑक्सीजन. ओके, एंड हेयर Mg एंड Ca इंडिकेट द कैल्शियम एंड मैग्नीशियम. ओके, इट मीन्स नाउ यू डोंट बी कन्फ्यूज हेयर वाई द सिंबल ऑफ द मैग्नीशियम इज Mg एंड कैल्शियम Ca, दैट आई टेल यू लेटर. ओके, significance of the symbol, significance means to say that importance of a symbol. So if you will write any symbol
of any element. Okay, so what does it signify? What is the importance of this symbol? वो क्या indicate करता है? So first of all, वो पहले तो नाम बताता है element का. If I will write any element symbol, it clearly tells the name of that element. It also represents the one atom of an element, and it represents the mass of element in the gram. That is gram, its atomic mass. Okay. What is the atomic mass? That I will tell you later. Then, for example, the symbol C represents the element carbon. It represents the one atom of carbon, and it also represents the 12 gram of carbon. 12 gram is atomic mass of that carbon atom. Okay. Now, we will discuss the first 20 elements of this periodic. You can see the series of the elements are here. Okay. And these are the first 20 elements of the periodic table out of 118 elements. So I have written here atomic number, name of element, and atomic masses. So here, whenever we are writing the first 20 elements and symbols, so while you are writing the symbol of element, you have to follow the some rules. Okay, what are the three? There are the three rules, and what are these? First rule is that कि अगर कोई भी एलिमेंट जो होगा उसका जो सिंबल होगा उसका पहला ही अल्फ़ाबेट होगा, नेम का पहला अल्फ़ाबेट. फॉर एग्जांपल द हाइड्रोजन, हाइड्रोजन इज हियर, सो द सिंबल ऑफ द हाइड्रोजन इज एच, फर्स्ट अल्फ़ाबेट. सेकंड रूल इज दैट इफ द टू एलिमेंट्स स्टार्ट्स विद द सेम अल्फ़ाबेट देन वी आर यूजिंग द सेकेंड अल्फ़ाबेट ऑफ दैट पर्टिकुलर एलिमेंट टू represent the element. For example, hydrogen symbol is H, but helium is also started with the same alphabet here, so that's why we are using the two alphabet H E. Okay, H should be written in the capital letter and E should be written in the small letter. Okay, so H E. Similarly, carbon के लिए symbol हम लगाते हैं C. Okay, और उसी तरह अगर हमने calcium लिखना है तो क्या लिखेंगे हम? C A. Understand? क्योंकि दो एलिमेंट या दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं एलिमेंट जिनका नाम जो है वो सेम अल्फाबेट से शुरू हो सकता है. अंडरस्टैंड? थर्ड रूल, कुछ सिंबल जो होते हैं वो हम उनके एलिमेंट के लेटिन नेम से डिस्क्राइब्ड होते हैं. अंडरस्टैंड? जैसे सोडियम, सोडियम का सिंबल है एन ए, तो एन ए जो है वो यहाँ पे है नहीं, एन तो कैपिटल फर्स्ट लेटर है ही नहीं यहाँ पे, तो ये जो सोडियम है इसका सिंबल लिया गया है उसके लेटिन नेम से, एंड द लेटिन नेम ऑफ द सोडियम इज नेट्रियम. So that's why the symbol of the sodium is Na. Similarly, potassium symbol is K. That means the Latin name of the potassium is Kalium. Okay. These are the three rules. So you learn the rules or remember the rules while you are writing the symbol of any element. Understand? Now these are the atomic masses. ओके, एटॉमिक मासेस यहाँ पे लिखे हुए हैं, आपने देख लेने हैं. आई ऑलरेडी सेंड द पीडीएफ इन द ग्रुप दैट यू कैन सी फ्रॉम हियर. नाउ द हाइड्रोजन मास इज 1, लीलियम 4 है ना, लिथियम 7. इन दैट वे आई हैव रिटन ऑल द मासेस ऑफ फर्स्ट 20 एलिमेंट्स. सो हाउ यू विल रिमेंबर? हाइड्रोजन का तो वैसे याद रखना है, अपना 1 होता है. ओके, तो जो इवन नंबर है 2, 4, 6, 8, 10, 12 है ना, इनका आपने देखना कि जो एटॉमिक नंबर है वही उसका डबल हो जाता है. 2 हीलियम का एटॉमिक नंबर 2 है तो उसका एटॉमिक मास हो गया 4. अब 4 वाले में एक्सेप्शन है, ये एक्सेप्शन याद रखनी है. 4 का होता है 9, जो डबल नहीं होता 4 का ना. कार्बन का 6 है तो 12 हो गया. ऑक्सीजन का 8 है तो 16. 10 नियोन 20 है ना, मैग्नीशियम 12, 24, सिलिकॉन 14, 28, सल्फर 16, 32, इन दैट वे. ओके, इवन नंबर, ऑड नंबर में क्या होता है, जैसे 3 है, 3 का आप डबल करो उसमें 1 ऐड कर दो, 3 2 6 + 1 7, 5 बोरोन, 5 2 10 + 1 11. अब ये एक और एक्सेप्शन है, ठीक है ना. इसमें क्या करना है आपने, नाइट्रोजन का जो होता है डबल ही करना है. नाइट्रोजन का होता है 14. ओके, बाकी का जो मैंने ऑड वाला फॉर्मूला बताया वैसे ही चल जाएगा. अंडरस्टैंड? नाउ आगे है आपके पास, दैट इज
ये एक और एक्सेप्शन है आर्गन का। वैसे तो 18 एटॉमिक नंबर है, इसका डबल करें तो 36 होता है, बट उसका एटॉमिक मास कितना होता है, 40 होता है। ठीक है, ये एटॉमिक मास क्यों 40 होता है वो आप आगे पढ़ोगे जब आइसोटोप्स आइसोबार्स डिस्कस करेंगे हम। ठीक है, तो ये फर्स्ट 20 एलिमेंट्स हैं, ये आपने लर्न कर लेने ध्यान से। ओके, नाउ नेक्स्ट वन इज द कंपाउंड। व्हाट इज कंपाउंड? जब दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट, वैन टू और मोर देन टू एलिमेंट्स कंबाइंड टूगेदर इन फिक्स्ड रेशो, देन द न्यू प्रोडक्ट इज फॉर्म, दैट इज कॉल्ड अ कंपाउंड। ठीक है, एग्जाम्पल वाटर। वाटर कैसे बनता है? देन द हाइड्रोजन कंबाइंस विद ऑक्सीजन, इट फॉर्म द वाटर। ओके, तो इसकी जो रेशो है, रेशो दो तरह की होती है। आई टोल्ड यू ऑलरेडी इन द टुडेज मीटिंग, दैट इज हाइड्रोजन H2O है ना। तो इसका जो फॉर्मूला है H2O है, इसमें बेटा कितने एटम है हाइड्रोजन के? टू एटम है। एक का एटॉमिक मास कितना होता है? वन होता है। हाइड्रोजन के दो एटम हैं और एक हाइड्रोजन का एटम जो होगा, एक हाइड्रोजन का जो एटॉमिक मास होगा वो वन होगा। ये हमने पहले पर उसमें फर्स्ट 20 एलिमेंट्स में जहाँ पे एटॉमिक मासेस लिखे हुए हैं वहाँ से वैल्यू लेते हैं ये वाली। ठीक है, प्लस अब ऑक्सीजन का जो एटॉमिक मास है वो कितना है? 16 है। ठीक है, एलिमेंट एटम कितने हैं इसके हाइड्रोजन के, ऑक्सीजन के? एक ही एटम है, तो ये बन गया 2 प्लस 16, तो ये आ गया 18। ठीक है, ये इसका एटॉमिक मास है। बट हम जब रेशो की बात करते हैं तो आपने ये देखना है कि जो टू एटम्स हाइड्रोजन के हैं है ना, और जो ऑक्सीजन का वो एक ही एटम है, तो 2:16 बन गई। अब यहाँ पे कॉमन ले लो आप, 2 और 16 में क्या कॉमन आ रहा है? 2 कॉमन आ रहा है, तो 1 और 8 है ना, तो ये बन गई इसकी एटॉमिक मास रेशो ऑफ वाटर मॉलिक्यूल। सिमिलरली कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन में ये इसका था रेशो बाय मास। और अगर वॉल्यूम की बात करें हम, तो कैसे आता है, हाइड्रोजन के कितने एटम है? 2, ऑक्सीजन के कितने हैं? 1, तो रेशो बन गई 2:1। दिस इज द रेशो बाय वॉल्यूम एंड दिस इज द रेशो बाय मास, मास के अकॉर्डिंग और ये वॉल्यूम के अकॉर्डिंग। ये वॉल्यूम के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगी, इसमें कार्बन का एक ही एटम है ना, और ऑक्सीजन के कितने हैं? 2, तो रेशो क्या बन गई? 1:2, रेशो बाय वॉल्यूम। ठीक है, और रेशो बाय मास देखनी है आपने तो कैसे देखेंगे, कार्बन का जो एटॉमिक मास होता है वो कितना होता है? 12 होता है। ऑक्सीजन के कितने एटम है? 2, एक का मास कितना होता है? 16, तो 16 2 जा 32। तो जब यहाँ से हम कॉमन ले लेंगे, 4 कॉमन आ जाएगा, तो 4 3 जा 12 एंड 8 4 जा 32, तो ये रेशियो क्या बन गई? 3:8, और ये रेशियो क्या बन गई वॉल्यूम की? 1:2। अंडरस्टैंड? सो दिस इज ऑल अबाउट द कंपाउंड। ओके, द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द वीडियो वी विल स्टार्ट विद द न्यू टॉपिक। अंडरस्टैंड? सो योर होमवर्क इज दैट लर्न द फर्स्ट 20 एलिमेंट्स विद नेम, सिंबल, एटॉमिक नंबर एंड एटॉमिक मासेस। ओके, थैंक यू।